नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के हूँ एक एलोपैथिक मेडिसिन जो कि एक प्रेस्क्रिप्शन ड्रग है, मतलब कि बिना पर्चे के न मिलने वाली दवा नहीं है। ये जो है एक रजिस्टर्ड प्रैक्टिशनर या फिर जो है एक रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर जिसे कहते हैं, या जो डॉक्टर रहते हैं उनके पर्चे पर ही मिलने वाली मेडिसिन है। तो मैं बात कर रहा हूँ टोसेक्स न्यू सिरप की, जो कि एवार्ड कंपनी का बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। तो सबसे पहले नज़र डालते हैं इसके कम्बिनेशन पर, जिसमें दिया गया है ट्रिप्टोलिडिन, हाइड्रोक्लोराइड और साथ में कोडिन फास्फेट। तो ये जो है इसका कम्बिनेशन है इस सिरप का। तो किन कंडीशन में हम इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं? ये सिरप जो है मुख्य रूप से जो एलर्जिक खांसी रहती है, या जिसके कारण जो है एलर्जी के कारण खांसी होती है, उस खांसी में इस सिरप का इस्तेमाल होता है। या फिर जो है हम कह सकते हैं, यूँ कह सकते हैं कि सूखी खांसी जिन लोगों को आती है, जिसमें कफ नहीं आता है, सूखी खांसी आ रही है, उस कंडीशन में हम इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा जो है गले में खराश हो रही है, या फिर जो है नाक बह रही है, और इसके अलावा आँखों से पानी आ रहा है, और गला सरसरा रहा है, और नाक में भी खुजली सी महसूस हो रही है, तो इस टाइप की अगर दिक्कत हो रही है आपको, तो आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब बात करते हैं इसकी कीमत पर। तो कीमत पर नज़र डालते हैं, तो जिसमें इसकी कीमत जो दी गई है वह 169 169 में आपको ये 100 ml का पैक मार्केट में मिल जाएगा। और इसको आप ऑनलाइन या नज़दीकी मेडिकल स्टोर से डॉक्टर के पर्चे पर ख़रीद सकते हैं। बिना पर्चे के ये मेडिसिन जो है आपको उपलब्ध नहीं हो पाएगी, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो ये जो है जब डॉक्टर आपको प्रेस्क्राइब करेगा तभी आप इस सिरप को परचेज़ कर सकते हैं, तभी आप इसको खरीद सकते हैं और इसका सेवन कर सकते हैं। अब बात करते हैं डोज़ की। तो डोज़ में जो है एडल्ट डोज जो रहती है वो 10 ml सुबह दोपहर शाम कंडीशन के हिसाब से रहती है। तो सुबह दोपहर शाम इसको आप ले सकते हैं गुनगुने पानी के साथ में। और अब बात कर लेते हैं साइड इफ़ेक्ट की। तो साइड इफ़ेक्ट में क्या रहता है कि जिन लोगों को भी साइड इफ़ेक्ट देगी सिरप, तो उसमें क्या होगा कि कब्ज़ की शिकायत हो सकती है, या फिर जो है हल्की सी नींद वगैरह लग सकती है, और पेट खराब हो सकता है। तो इस टाइप की दिक्कत हो सकती है अगर ये साइड इफ़ेक्ट देती है। लेकिन सभी को साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है कि कोई भी मेडिसिन जो है सब पे हर तरीके से असर नहीं करती है। तो किसी किसी को साइड इफ़ेक्ट देती है, किसी को साइड इफ़ेक्ट नहीं देती है। तो ये रहता है, तो ये इसके साइड इफ़ेक्ट रहते हैं। और ये 100 ml का पैक है, कीमत 169 है, एवार्ड कंपनी का है, और प्रेस्क्रिप्शन ड्रग है, मतलब पर्चे पर मिलने वाली दवा है। और यूज़ में जो जिन लोगों को बिना कफ वाली खांसी जो आ रही है, एलर्जिक खांसी आ रही है, सूखी खांसी आ रही है, उसमें इस सिरप का इस्तेमाल होता है। तो दोस्तों यही था आज का मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और साथ ही अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।